अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप लोग खुश रहें। फ्रेंड्स, चंद दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि मेरे यामा YBZ की इंजन की जो आवाज़ है वो बहुत ज़्यादा आ रही है। तो फ्रेंड्स, मैंने मैकेनिक्स को चेक करवाया है, वो कहते हैं जी कि इसके इंजन की मेन बैरिंग की आवाज़ है। उसके बाद मैंने और मैकेनिक्स को भी चेक करवाया तो फाइनली यही जो है डायग्नोज़ हुआ कि उसके इंजन की बैरिंग की आवाज़ है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि मैंने कहां से बेरिंग चेक करवाए, टोटल कितना ख़र्चा हुआ, कौन सी वर्कशॉप में गया, ये सारी चीज़ें फ्रेंड्स मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। आप वीडियो ज़रूर देखें। अगर आपने भी बाइक रखा है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। फ्रेंड्स, ये बाइक का इंजन आपके सामने है, तकरीबन आधा ये खोल चुके हैं और ये जब टोटल खुल जाएगा तो इसके इंजन के बेरिंग जो हैं वो रिमूव किए जाएंगे और उसकी जगह ये जो बेरिंग नाची के हैं ये डाले जाएंगे, जिनका नंबर है 6205। तो ये फ्रेंड्स देखें, ये है क्रैंक शाफ्ट जो मैं खरादिये के पास लेके आया हूँ और खरादिये ने इसके पुराने बेरिंग निकाल के तो दोनों बेरिंग नए फिट किए हैं। ये एक बेरिंग इसकी एक साइड पे और दूसरा बेरिंग इसकी दूसरी साइड पे ये फिट होता है। ये देखें आपके सामने है। यही दोनों बेरिंग जो हैं वो मेरे बाइक के जो हैं वो आवाज़ कर गए थे, तो अब ये इसमें नए जापानी बेरिंग डाले गए हैं। फ्रेंड्स, अब इंजन के बेरिंग चेंज हो चुके हैं और इसकी आवाज़ जो है वो काफ़ी स्मूथ हो चुकी है। ये फ्रेंड्स, आप इसकी आवाज़ सुने, अभी काफ़ी स्मूथ आवाज़ है। फ्रेंड्स, जो टोटल ख़र्चा हुआ है इंजन बेरिंग चेंज करने पे वो है तकरीबन 3700 रुपया, और इसमें इंजन ऑयल, बेरिंग, जैन किट और मैकेनिक की जो मजदूरी है वो इसमें शामिल है। इसके अलावा 200 रुपया खरादिये ने लिया है जो उसने बेरिंग चेंज किए हैं। तो कुल मिला के ये टोटल तकरीबन 4000 रुपये बनते हैं, जो काफ़ी मुनासिब हैं। क्योंकि इससे पहले जो 2-3 लोगों के पास मैं गया था, एक बंदे ने मुझसे 10,000 रुपया मांगा था और दूसरे ने 12-13,000 रुपया मांगा था। उनके मुकाबले में 4000 जो है वो बहुत ही मुनासिब है। इसके अलावा भी जो बाकी स्पेयर पार्ट्स हैं, जैसे एयर फ़िल्टर हो गया, प्लग हो गया, वो भी इनके पास जो है अवेलेबल है। ये जिस वर्कशॉप में गया था, और काफ़ी जो है ना अच्छे रेट्स में दूसरे लोगों की बनिस्बत। तो फ्रेंड्स, अगर आपने भी कोई बाइक का काम करवाना हो तो या ट्यूनिंग करवानी हो तो इनके पास जाएं। इस वर्कशॉप का एड्रेस मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा। इसके अलावा अगर आप कोई सवाल बाइक के हवाले से पूछना चाहें तो कमेंट्स करके पूछ सकते हैं, मैं आपको इंशाल्लाह ज़रूर उसका रिप्लाई करूंगा। तो फ्रेंड्स, मुझे दें इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे। और इसके अलावा मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर हो सके तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो। अल्लाह हाफ़िज़।